الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا صدق الله قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم هما جنتك ونارك وصدق رسوله النبي الأمين الكريم المتين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوث اعظم بمن بے سر اسامة مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد محبت سے بولی آمین بگردا بے بلا افتاد کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی قادر امنا رہے یا غوث اعظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ حضور نبی کریم رحمت دو عالم نور مجسم ساری کائنات کے مرکز عقیدت سید الانبیاء تاج الانبیاء سراج الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں محبت سے بلند آواز سے درود پاک پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلو علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ اب انشاءاللہ میرے بعد میں کسی کی نعت یا منقبت نہیں ہوگی میں اس پروگرام کی آخری کڑی ہوں لہٰذا محبت سے اور توجہ کے ساتھ مجھے سماعت کر لیں سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بند خلق کا آقا کہوں تجھے عزیزان ملت آج ہم اور آپ عظمت قرآن کانفرنس و اصلاح معاشرہ میں شرکت کی سعادتیں حاصل کر رہے ہیں پروردگار سے دعا ہے مولا ہم سب کا جمع ہونا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے قرآن مقدس کی جس آیت کریمہ کو میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اللہ ارشاد فرماتا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ اختیار کرو ماں باپ کے ساتھ نرمی اور عاجزی اور انکساری سے پیش آتے رہو آج جب ہم سرسری نگاہ سے دنیا کا جائزہ لیتے ہیں معاشرے کی حالات پر نظر ڈالتے ہیں تو عزیزان ملت اسلامیہ ماں باپ کی وہ عمر جو آرام کرنے کی ہے بستر استراحت پر اپنی زندگی کے لمحات گزارنے کی ہے وہ ماں باپ گھروں سے باہر نکالے جا رہے ہیں عزیزان ملت اسلامیہ یوں تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا ہما جنتک و نارک یہ ماں باپ تیری جنت بھی ہیں اور تیری دوزخ بھی ہیں جن حضرات نے ماں باپ کی خدمتیں کر کے جن حضرات نے اپنے ماں باپ کی فرما برداری کر کے زندگی کو گزارا
तो आका के फरमान की रोशनी में वो जन्नत का मुस्तहिक हुआ। और जिन लोगों ने माँ बाप की नाफरमानी की, माँ बाप को सताया, माँ बाप को परेशान किया, तो फिर उनका ठिकाना जहन्नम है। आइए तारीख के आईने में चलते हैं। हदीस मुस्तफा मुलादा फरमाते हैं, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगली उम्मतों के का एक वाकया बयान फरमाते हैं। एक बुजुर्ग है जिनका नाम हजरत जुरीज आता है। आका ने इरशाद फरमाया, एक बुजुर्ग जो विलायत के मकाम पर फाइज, जिनको हजरत जुरीज कहा जाता है, अल्लाह की बारगाह में बड़ी मकबूलियत, अल्लाह की बारगाह में बड़े मकबूल, अल्लाह का कुर्ब हासिल, विलायत के मकाम पर फाइज, लेकिन यही हजरत जुरीज, इन्होंने अपने घर में एक इबादत खाना बना रखा था। शब रोज लैलो नहार रात और दिन इनके जिंदगी का मामूल और दस्तूर ये कि रब की इबादतों में, रब की रियाजतों में, रब की तस्बीह और तहलील में, जिक्र और अज़कार में अपनी जिंदगी के अय्याम गुजार रहे थे। एक दिन हजरत जुरीज नमाज में मुस्तगरक थे, मुनहमिक थे। आपकी वालदा मोहतरमा आई, इरशाद फरमाया, बेटा जुरीज, जैसे ही हजरत जुरीज को याद किया, अब हजरत जुरीज ने सोचा कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, एक तरफ मेरी नमाज, एक तरफ मेरी माँ ने आवाज दी। अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया, हजरत जुरीज इसी कशमकश में रहे। बहरहाल नतीजा और रिजल्ट ये निकाला कि हजरत जुरीज नमाज में लगे रहे, नमाज पढ़ते रहे, पूरी रात नमाज में गुजार दी, पूरी रात इबादतों में, तस्बीह और तहलील में, जिक्र और अस्कार में गुजारते रहे। लेकिन दिन गुजर गया, दूसरी रात आई तो हजरत जुरीज की वालदा फिर आई, इरशाद फरमाया, बेटा जुरीज, माँ ने याद किया लेकिन बेटे ने फिर तवज्जो नहीं की। फिर नमाज में हजरत जुरीज मुस्तगरक रहे, पूरी रात इबादत में गुजारते रहे, लेकिन जैसे ही वालदा मोहतरमा की नफरमानी की, माँ की आवाज पर लब्बैक नहीं बोला, तो माँ का हाथ रब की बारगाह में उठता है और रब की बारगाह में अरेजा पेश करती है, परवरदिगार अल्लाहुम्मा ला तुमितु हत्ता यनजुरा इला वुजूहिल मुमिना मूसा मुमिसात, ऐ परवरदिगार आलम, मेरे जुरीज को जब तक मौत ना देना तब तक किसी फाहिशा बदकार औरत का चेहरा ना देखना। अल्लाहु अकबर, वालदाए मोहतरमा का दिल दुखा और रब की बारगाह में हाथों को उठाया। भला ऐसा हो जाए कि माँ रब की बारगाह में हाथ उठाए और उसकी माँ की बद्दुआ को रद्द किया जाए। हजरत जुरीज की वालदा ने रब की बारगाह में अर्ज़ पेश कर दिया, ऐ परवरदिगार आलम, जुरीज ने जो है मेरी नाफरमानी की है, मेरा दिल दुखाया है, ऐ मौला, जुरीज को तू जब तक मौत ना देना तब तक के ये किसी फाहिशा बदकार औरत के चेहरे को ना देख ले। अल्लाहु बार हजरत जुरी इबादत में मुस्तगरक है, मुनहमिक है। एक फाहिशा औरत जो बड़े हुस्न जमाल की बालिक थी, बड़ी हसीन और जमील थी, बड़ी खूबसूरत थी, यकता जमाना थी, उसको मालूम हुआ हजरत जुरी इबादत में मुस्तगरक है। वो फासिद इरादे से, गलत ख्याल से हजरत जुरीज के पास आई, हजरत जुरीज को आवाज दिया अल्लाह अकबर, लेकिन हजरत जुरीज ने जो है इस फाहिशा औरत की तरफ तवज्जो नहीं की। अल्लाह अकबर, तारीख बताती है, हदीस मुस्तफा गवाह है, जैसे ही हजरत जुरीज को आवाज दिया लेकिन हजरत जुरीज ने उस फाहिशा औरत की तरफ तवज्जो नहीं की। अल्लाह अकबर, इस फाहिशा औरत एक चरवाहे के पास गई और उसको अपनी तरफ मबजूल किया और उसको अपनी तरफ अपने ऊपर काबू पाया। नतीजा ये हुआ कि ये जो है चरवाया इससे जिना कर लेता है। अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया, जिना में मुबतला हो जाता है, बदकारी में मुबतला हो जाता है। जैसे ही जो है चरवाहे से गुनाह हुआ, अब ये इसको हमल रह जाता है, पेट से रह जाती है। अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया, इस फाहिशा औरत बच्चा जनती है, जैसे ही बच्चे का तवल्लुद हुआ तो इस फाहिशा औरत ने कहा, ये बच्चा फुला जुरीज का है और उसके जो है और उसके नुतफे से है। अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया, लोगों को मालूम हुआ, तमाम लोग इकट्ठा हो गए, हजरत जुरीज को आकर के मारने लगे, हजरत जुरीज का जो है इबारत खाना तोड़ दिया। हजरत जुरीज ने कहा, लोगो मुझे क्यों मार रहे हो, क्यों मुझे सता रहे हो, क्यों मेरा जो
इबारत खाना तोड़ रहे हो, तो लोगों ने कहा कि तुमने फुला औरत से जिना किया है, फुला फाहिशा औरत से तुमने जिना किया है, फुला औरत के साथ तुमने मुंह काला किया है। हजरत जुरीज ने कहा उस औरत को बुलाया जाए, उस बदकार औरत को, फाहिशा औरत को बुलाया जाए, और वो बच्चा जो पैदा उस बच्चे को लाया जाए। अल्लाह अकबर। तारीख बताती हदीस मुस्तफा गवाह है, उस बच्चे को लाया गया। हजरत जुरीज ने कहा मुझे थोड़ा सा मौका दिया जाए, मैं दो रकात नमाज अदा करता हूँ, रब की बारगाह में हाथों को बांधा और दो रकात नमाज अदा फरमाई, रब की बारगाह में रेजा पेश कर दिया, परवरदिगार तू ही मेरी इज्जत और आबरू की हिफाजत करने वाला है। अल्लाह अकबर। हजरत जुरीज ने नमाज से फारिग हुए और जैसे ही बच्चे के पेट पर अपने हाथ को मारा, फताना फी बतनिही वकाल या गुलाम मन अबूका قال فلان الرائي, हजरत जुरीज ने इरशाद फरमाया, जैसे ही अपने हाथ को अपनी उंगलियों के बच्चे के पेट पर मारा, इरशाद फरमाया बेटा तू ही बता, ए गुलाम तू ही बता कि तेरा बाप कौन है, तू किसके नुतफे से है। तो वो बच्चा जुबान हाल वकाल से पुकार उठा, قال فلان الرائي मेरा बाप फुला चरवाया। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब लोगों ने हजरत जुरीज की ये अजीम पाक दामनी और करामत देखी तो हजरत जुरीज के कदमों में गिर गए। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो देखा कि माँ की नाफरमानी करने की वजह से हजरत जुरीज जिन्हें बदकार फाहिश औरत का चेहरा भी देख लिया और जमाने में जलील और रुस्वा भी हुए, लेकिन विलायत के मकाम पर फाइज थे, अल्लाह की बारगाह में मकबूलियत थी, अल्लाह की बारगाह में मकाम और मर्तबा हासिल था, जिसकी वजह से अल्लाह ने उनकी पाक दामनी को वाज़े फरमा दिया। यहाँ से जहन ये भी मिला अगर हजरत जुरीज चाहते तो मुख्तसर नमाज पढ़ के अपनी वालदा मोहतरमा की बारगाह में जा सकते थे, खिदमत कर सकते थे, लेकिन हजरत जुरीज ने नायत लाली की और नमाज में मुस्तकरक हो गए। यही वजह है कि शरीयत का मसला है कि कोई इंसान अगर नफल नमाज में मुस्तकरक है और माँ बाप उसको आवाज़ दें तो फौरन माँ बाप की आवाज़ बल्लब कहता हुआ फौरन हाजिर हो जाए। अजीज़ा